आपका स्वागत है मेरे YouTube चैनल बाहर से हूँ ब्लॉग में। और अभी हम जा रहे हैं गाय चराने, गाय बकरी चराने। और बारिश लगी है बहुत तेज़ यहाँ पे। इसको तो याद आ रही है भाई घर की, तो ये शायद घर भाग गया ये अभी। यहाँ पे देख सकते हैं जो यहाँ पे ये गांव है, ये गांव आपको दिख रहा है। दो चार मकान मिला है, तो इनकी जो लाइट की जो लाइन है वो भी टूट गई है। यहाँ देख सकते हैं आप ये जो लाइन है ये वाली तो ये टूट गया पूरी नीचे, और यहाँ से पूरा नीचे चला गया पूरा। तो पेड़ भी टूट गए हैं, और इनकी जो लाइट की व्यवस्था भी है वो भी ठप हो चुकी है। आज कल रात से, शायद कल रात टूटा है, क्योंकि कल तो नहीं टूटा था सुबह दिन में, तो ये रात को टूटा है। तो यहाँ ऐसा हो गया, काफ़ी डेंजरस। और इधर तो आपने देख ही लिया पूरा।